भाई एक बात बोलूं? हाँ बोल। लेवल सबके निकलेंगे इसके तो यहाँ पे खड़ा रहेगा। भाई क्या बोला? ये तो बस बेसुरा बोल रहा है तुम तो। जानी हमसे पंगा मत लो वरना तोड़ दूंगा फोड़ दूंगा। भाई हम इस वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट सब कीजिए। भाई ऐसा बोलना है तेरे को, जो भाई ने बोला है वो करना ही पड़ेगा आपको, वरना आपको अपने सीधे करना पड़ेगा काम।